बात उसी से करो जो आपसे बात करना चाहता हो। यूं ही किसी के पीछे पड़कर खुद को जलील करना अच्छी बात नहीं। प्यार हो या चांद हो, दूर से ही अच्छा लगता है, क्योंकि मिलने के बाद उसमें दाग नजर आने लगते हैं। और हम तो दिल के साफ थे, इसीलिए दिमाग वालों से हार गए। मत खोलो मेरे किस्मत की किताब को। हर उस शख्स ने दिल दुखाया है जिस पर नाज था। प्यार की पहेली निशानी कुछ भी हो, लेकिन आखिरी निशानी आंसू ही होती है। तकलीफ तो होती है मेरे दोस्त, लेकिन क्या करें, हम किसी को जबरदस्ती अपना नहीं बना सकते।